अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमारे पास होमेज का यूपीएस है। वर्टेक्स मॉडल 12-14 मॉडल इसमें। इस मॉडल में काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन है। ये लोहे की बॉडी का जो मॉडल है, इसमें ओमेगा भी है, मैक्स पावर भी है, ये होमेज भी है। होमेज कंप्लेन में टॉप पे है, बाकी सब में। हम इसे बैटरी दे के चेक करते हैं ये क्या फॉल्ट है। इसे मैंने 12 वोल्ट दे दिए हैं, 12 वोल्ट का यूपीएस है। तो इसका ये हल्का सा डिस्प्ले आ रहा है और फिर ये बंद हो जाता है। बस सिर्फ इतना सा डिस्प्ले है इसका। इसे हम वाटर लगा के एक बार इसकी चार्जिंग भी चेक कर लेते हैं। यूपीएस में मसला तो है, ये तो हमें मसला आ चुका है। बाकी हम इसकी चार्जिंग चेक कर लेते हैं। चार्जिंग मेरे ख्याल में ओके है। ये चार्जिंग हमारी ओके है बिल्कुल। तो हमारे ये यूपीएस में मसला है, जिसमें जो ज़्यादा मसला आता है वो 3205 वाला जो बूस्टर सेक्शन है, उसी में ज़्यादा मसला आता है तकरीबन। तो बाकी हम इसे खोल के चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। मैं इसे खोल के चेक करता हूँ। जैसा कि हमें नज़र आ रहा है कि इसकी 3205 वाली जो सेक्शन है वो ब्लास्ट हो चुका है। और एक बार इसे सबसे पहले सारे को मीटर रीडिंग चेक कर लेते हैं मीटर की मदद से। 740 वाला सेक्शन ये तो हमारा बिल्कुल ठीक है। फिर भी इसे तसल्ली के लिए दोनों साइड से चेक कर लेते हैं नेगेटिव पॉजिटिव ग्राफ के ज़रिए। तो ये हमारी जो रीडिंग है वो सारी सही है। हमारा 740 वाला सेक्शन जो है बिल्कुल ओके है, इसमें कोई मसला नहीं। 3205 वाले सेक्शन को निकालते हैं और उसे रिपेयर करके हम चेंज करके हम चेक करेंगे। और एक चीज़ और मज़ीद मैं बार बार कहता रहता हूँ, जो कि 3205 वाला सेक्शन जब भी बदलें तो साल 3525 IC और इसके नीचे में अभी रजिस्टर ट्रांसफॉर्म और इसके वाले रजिस्टर लाजमी चेक किया करें और उससे ख़राब हो चेंज लाजमी किया करें। सबसे पहले हम इसके क्वेश्चन निकालते हैं। क्वेश्चन निकालने के बाद हमारा ये जो है 3205 वाला सेक्शन जो है वो निकलेगा, ब्लास्ट हुआ सेक्शन। ये वो वीडियो लेंथी होने की वजह से मैंने कट ऑफ कर दिया है। ये मैंने 75 3205 की जगह पे लगाई है, 3525 IC की बदल दी है मैंने, बेस में लगा दी है। और हम इसे बैटरी के साथ लगा कर चेक करते हैं। इसकी 10 ओम भी ख़राब थी, वो भी मैंने चेंज किया। तो मैं इसे फिट करके बैटरी से वोल्टेज दे के चेक करते हैं। तो मैंने इसे फिट कर दिया है। तो आप इसमें बैटरी को वोल्ट दे के तो मज़ीद चेक करते हैं। वीडियो भी ना हो इसलिए मैं इसे कट करके एडिट कर रहा हूँ ताकि सारी चीज़ें कवर